कभी नहीं देखी, मगर मैं बताऊंगा कि रसूलुल्लाह की कब्र मुबारक कैसी दिखती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबियाओं के अंबिया हैं और कौन नहीं चाहेगा उनकी कब्र मुबारक देखना। लेकिन कुछ लोग इसके फायदे उठाकर झूठी तस्वीरें शेयर करते हैं और लिखते हैं ये कब्र हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। सच है कि पूरी दुनिया में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असली कब्र की कोई तस्वीर नहीं है। जो फोटो आप देख रहे हैं वो म्यूजियम में रखा हुजरे का मॉडल है, जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक है और हजरत अबू बकर और हजरत उमर फारूक की भी कब्र है। असली हुजरे तक कोई भी नहीं जा सकता। वहाँ पहले एक दीवार है, फिर दूसरी दीवार और एक ऐसी दीवार है जिसमें 5 कोने हैं, लेकिन उनमें कोई दरवाजा नहीं है और जहाँ सिर्फ जालियों के पीछे से कपड़ा देखते हैं। पिछले 500 सालों से कोई भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असली कब्र नहीं देख पाया। अल्लाह हम सभी को रोज़े मुबारक की ज़ियारत नसीब करे। साथ ही वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर दो।